दोस्तों, जब भी आप एक अनजान जगह की यात्रा कर रहे होते हैं तो उस समय गूगल मैप ही आपका सहारा होता है। क्या आपने कभी सोचा है कि गूगल मैप्स में आने वाली आवाज किस महिला की होती है? Turn left or reached your destination. रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। गूगल मैप्स में जिस महिला की आवाज आती है उसका नाम है कैरोन जैकोब्सन। ये ऑस्ट्रेलिया देश की है। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? Are you comedy me? Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio.